आज की इस वीडियो में काकाहरा की अंग्रेजी और मात्राओं की अंग्रेजी लिखेंगे और दूसरी वीडियो में आपको हम नाम लिखना सिखाएंगे जैसे मालीजी मेरा नाम है गगन तो गगन की अंग्रेजी क्या लिखेंगे मालीजी किसी का नाम है नितेस तो नितेस क क्या लिखेंगे तो पहले आप काहारा की एंग्रेजी सीख लिजिए फिर इसके बाद आप वह नाम लिखना भी सीख जाएंगे तो अगली वीडियो में हम उसका जिकर करेंगे चलिए पहले सीख लेते हैं केसे का उसके जश्ट बाद जो लिखा रहता है उसमें अगर हम एच लगा देती है तो खा की अंगरेजी बन जाती है जैसे यहाँ पर अगला लिखा गया है गा गमला तो गा गमला के अंगरेजीwww अगर उसके बाद तुरंत H लगा दें, जी के बाद H, तो उसके आगे वाली, उसकी word की अंगरेजी बन जाती है, के से का, के h से खा, जी से गा, जी h से गा, n से अंगा, ठीक, c h से चा, और c h से छा, देखें, डबल h लग गया है न, जे से जा, जे के बाद h लगा दीजिए, तो उसके आगे वली word की अंगरेजी बन जाएगी, n से या, ये last के जो word होते हैं, ना नल तक, तो n से ही होता है, T से टा, T H से था, D से डा, D H से धा, और N से आडा, फिर इसके बाद ये वाली लाइन सेम रहती है और ये वाली लाइन भी सेम रहती है, बस हिंदी में उच्चारड करते समय सही से बोलना है, इसमें T से टा बोलते थे, इसमें T से ता बोलेंगे, ता, T H से था, D से दा, D H से N से न, फिर इसके बाद P से पा, और PH से फा, देखिए कभी-कभी यहाँ पर F से फा भी लिख्या मिलता है, तो F से फा भी पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर आपको सरल लगे तो PH ही याद कीजिए, क्योंकि PH होती है PH, ठीक, और B से बा, PH से भा, M से मा, Y से या, R से रा, L से ला, V से वा, SH से सिटकारी वाला सा, H, SH से खटकोडा वाला सा, और S से सा, H से हा, K, SH से छत्री वाला च्छा, इसको आप याद कर लीजिएगा, यह थोड़ा सा कठिन लगा करती है, K, SH से छत्री वाला च्छा, T, R से तरा, और G, Y से ग्या, अब हम मात्राओं के अंग्रेजी पर आते हैं, देखिए, A से छोटाया होता है, और इसे बड़ाया भी होता है, लेकिन अगर याद करना चाहते हैं, तो आप A से छोटाया, डबल A से बड़ाया, इस परकार भी याद कर सकते हैं, लेकिन A से बड़ाया भी होता है, A से डबलो से बढ़ाऊ, ए से ए, ए आई से आए, ओ से ओ, ए यू से आओ, ए एन से अंग और ए एच से अहा, यह हो गई मात्ताओं के अंग्रेजी, तो यह आप लोग याद कर लीजिए का दो तीन बार लिखेंगे तो आपको धीरे-धीरे याद हो जाएगी, अगली वीडियो मे हम आपको नाम लिखना सिखाएंगे, तब तक लिए जैहिन वंदे मात्रम